हेलो दोस्तों, मैं हूं राहुल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल शिवाटो। ये जो गाड़ी है ये है हीरो सुपर स्प्लेंडर। ठीक है, इसमें एक आवाज़ आ रही है, वो भी मीटर से। ठीक है, अभी कैसी आवाज़ है आइए सुनाते हैं। चला। मतलब जो आवाज़ आ रही है चिच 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 करके ना, वो यहाँ से मीटर मशीन से आ रही है। तो वो उसको कैसे ठीक करेंगे अभी आपको हम बताते हैं। तो हम इसके वाइजर को पहले खोलेंगे, उसके बाद जहाँ से जो समस्या है, जो आवाज़ कर रहा है, उसको हम दिखाएंगे कि कहाँ से आवाज़ कर रहा है। ठीक है, तो वाइजर खोलने के लिए यहाँ पे एक स्क्रू है, यहाँ पे, और एक यहाँ पे, और दो यहाँ पे है। ठीक है, तो इनको खोल के हम वाइजर को निकाल लेंगे आराम से बाहर। उसके बाद दिखाते हैं आपको कहाँ पे वो चीज़ आवाज़ कर रहा है। तो जो हमारा मीटर चीची चीची कर रहा था, यहाँ से कर रहा था। ठीक है, यहाँ से। तो इसको आराम से हम खोल लेंगे। ये उसके बाद क्या करेंगे, इस मीटर को पूरा बाहर निकाल लेंगे, तभी जाके जो आवाज़ है वो बंद होगा बढ़िया से। तो 3 नट है यहाँ पे, 10 नंबर के, एक यहाँ पे, 2, ये 3। ठीक है, इनको 3 को खोल के हम मीटर को बाहर कर लेंगे। सारे नट को हमने निकाल लिया, और इसमें एक मीटर का वायर रहता है। तो जो हमारा मीटर आवाज़ कर रहा था चीची चीची चीची, वो यहाँ से कर रहा था। ठीक है, इसके अंदर एक ये जिसमें हमारा तार फंसता है, ये घूमता है। ठीक है, तो यहाँ पे जब सूखा रहता है, थोड़ा सा डस्ट वगैरह आ जाता है ना, तो यही चीज़, ये वाला जो बूस है इसमें लगा, जो घूम रहा है, ये नज़दीक से दिखाओ, यहाँ पे देखो, ये घूम रहा है, ये घूम रहा है ना, तो यही चीची चीची करता है। तो आप देख सकते हैं हमने पूरा मीटर को बाहर निकाल लिया है। तो इसमें बढ़िया से थोड़ा सा इंजन ऑयल डाल के इसको बढ़िया से घुमा देंगे। ठीक है, तब जाके इसका जो आवाज़, वो गाड़ी चलती थी जो चीची चीची थी, बीच बीच में बहुत तेज़ से करने लगता था, तो ये सब जो आवाज़ कर रहा था मीटर, वो ठीक हो जाएगा। तो यहाँ पे हम थोड़ा सा इंजन ऑयल को डाल देंगे, ऐसे इसको ऐसे घुमा देंगे। तो जो हमारा मीटर आवाज़ कर रहा था, वो आवाज़ करना बंद कर देगा। कभी कभी वायर भी आवाज़ करता है। ठीक है, तो उसको आपको कैसे चेक करना है कि मीटर आवाज़ कर रहा है कि वायर आवाज़ कर रहा है। तो मीटर से हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो केबल लगी रहती है उसको हम यहाँ से खोल देंगे। उसके बाद व्हील को चलाएंगे नीचे से। अगर तार में आवाज़ रहेगा तो उसमें से केबल से आवाज़ आएगा चीची चीची। ठीक है, अगर वहाँ पे आवाज़ नहीं है तो फिर यहाँ से आवाज़ करता है। ठीक है, मीटर हमारा जो पहिया चलाते हैं तो चीची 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 ऐसा करता है, बीच बीच में तेज़ हो जाता है। तो ये सब समस्या। अब ये बढ़िया से इसमें इंजन ऑयल डाल दिया है, अब इसको फिट कर देंगे। उसके बाद जो आवाज़ कर रहा था हमारा मीटर, वो बंद हो जाएगा। तो हमने मीटर को गाड़ी में लगा दिया।
और यहाँ पे केबल को लगा दिया। केबल में भी हमने थोड़ा सा इंजन ऑयल को डाल दिया। ठीक है, अब व्हील को चला के देखेंगे आवाज़ गई कि नहीं। ठीक है, चलो। एकदम साइलेंट हो गया। ठीक है, ये देख रहे हैं, एक बार फिर से चलाओ कस के। तो हमारा जो मीटर आवाज़ कर रहा था, यहाँ पे बुश जो रहता है यहाँ पे मशीन का, वो सूखा होने के कारण ऐसा करता है। तो जब भी करे आपको बस थोड़ा सा इंजन ऑयल डाल देना है बुश में, और थोड़ा सा केबल में डाल देना है, और वैसे सब चीज़ को फिट कर देना है। ठीक है, तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको भी कर लेना है। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।